क्लास में किसी को भी रोस्ट करना है तो ऐसे जवाब से कर दो। पहला, अगर मैडम पूछे तुम्हारे इतने लंबे बाल क्यों हैं, तो तुम आराम से कहो मैम आपके भी तो लंबे बाल हैं, मैंने कुछ कहा। दूसरा, अगर टीचर बोले जल्दी से ब्लैक बोर्ड साफ करो, तो तुम बोलो ये तो आपके चेले का काम है, मेरा थोड़ी ना। तीसरा, अगर लौंडे बोले भाई आजकल तू तो बहुत हवा में उड़ता है, तो तुम कहो हाँ, क्योंकि नीचे तेरे जैसे लोग बहुत भरे पड़े हैं। चौथा, अगर कोई बोले इतना एटीट्यूड किस बात का है, तो तुम कहो तेरे हर बात का। और हाँ, नाच गाना देखने से अच्छा है मुझे सब्सक्राइब कर लो दोस्त, 30 दिनों में सिग्मा का बाप बना दूंगा।